Hi there, I'm Anupriya. Welcome to your English class. आज के session में हम सीखेंगे pronouns का use. With not a big list of pronouns. Important pronouns जिसमें हम बहुत ज़्यादा mistake करते हैं और वो क्या हैं? वो हैं he, she, his and her. Seems very simple, but still you commit mistakes. Alright, when you say my father went to the market and she brought few nice things for us. Do you really think that your father is she? हम mistakes यही करते हैं. Gender को गलत identify करते हैं just because we are not clear कि ये किस gender को belong कर रहा है और हमें किस pronoun को किसके साथ associate करना चाहिए. So that's what we are going to learn. So very basic. If you know, then also listen carefully. क्या है कि he always belong to किस segment को? Masculine gender in English grammar. When it is a male, when it is a boy, हम क्या use करते हैं? As a subject, as a pronoun, हम use करते हैं he. When it is a female or it is a feminine gender, according to English grammar, what we use, हम क्या use करते हैं? हम use करते हैं she as a subject or you can say pronoun. Because जब हम he या she का use कर रहे हैं, जहाँ नाम नहीं mention है, तो definitely ये शायद किसी unknown person के बारे में हो सकता है उस sentence में उसके पहले as a noun उस person का नाम लिखा गया हो, but जब हम next time उसी sentence में उस person के बारे में explanation देते हैं या फिर कुछ और mention करते हैं, तो हम pronoun का use करते हैं immediately after the noun. और वो क्या होता है? Following the gender, जो भी gender होता है, या फिर masculine या feminine, तो उसके according हम he या she का use. So hope this thing is clear when we use he and when we use she. Next rule क्या है? वो ये है कि he and she दोनों ही follow किया जाता है किसके through? That is, if both are followed by verbs. Yes, जब हम sentence में he और she का use करते हैं, जो कि subject होता है, head of the sentence होता है, जिससे हम sentence की शुरुआत करते हैं, वो immediately follow किया जाता है verb के through. Which verb? Definitely both of the verb, auxiliary या फिर helping verb लिखा जाता है इसके बाद immediately, या फिर हम लिखते हैं main verb. That's what I have mentioned here in examples. He is playing cricket. यहाँ पे आपका he pronoun है, subject है, both use right. So he is playing cricket. He के बाद क्या लिखा है? Is लिखा है. So immediately हम क्या follow कर रहे हैं he के बाद? Verb को follow कर रहे हैं. कौन सा verb है ये? Auxiliary verb. So he is playing cricket. Now he drives a car. यहाँ पर immediately he के बाद कौन सा verb है? Action या फिर main verb है. जहाँ पर auxiliary verb नहीं आ रहा है, फिर भी हम देख रहे हैं कि auxiliary verb missing होने के बावजूद ये compulsory है कि he या she follow किया जाए किसी भी verb के through. So अगर auxiliary verb नहीं लिख रहे हैं, तो main verb लिखना compulsory हो जाता है. So he drives a car. Next is, he bought a gift. किसी भी tense में हो, चाहे वो past हो या फिर present हो, he and she क्या किसके तो follow कर रहे हैं? Bought a car, which is the second form of the verb. Bought, buy, bought, bought. He bought a gift or car anything. Now look at she. She prepares food. Prepares क्या है यहाँ पर? Action या फिर main verb है, एक activity है जो कि की जा रही है किसके through? She के through. She is cleaning mess. Immediately she के बाद आपने देखा auxiliary verb लिखा हुआ है, which is. She went out for 1 hour. बाहर एक घंटे के लिए गई थी. So she के बाद immediately what is here? That is went, which is again क्या है? एक action या फिर main verb. So in this way we have seen कि जब हम एक sentence में he या she को लिखते हैं, तो he follow किया. He is known as a masculine gender. जो कि यूज किया जाता है मेल पर्सन के लिए फॉर एनी बॉय, और हम जब शी लिखते हैं दैट इज यूज फॉर एनी फीमेल व्हिच इज अ फेमिनिन जेंडर अकॉर्डिंग टू इंग्लिश ग्रामर. और ही और शी के बाद इमीडिएटली हम सेंटेंस में पुट करते हैं वर्ब को, वो या फिर एक्शन वर्ब होना चाहिए या ऑब्जेक्टिव वर्ब, कोई भी हो, लेकिन जरूरी है, कंपल्सरी है कि इन दोनों के बाद वर्ब आएगा ही सेंटेंस में. नेक्स्ट है हिज एंड हर. इंग्लिश ग्रामर में इसे पोजेसिव प्रोनाउन बोला जाता है, जो कि हिज क्या है? ही का पोजेसिव प्रोनाउन है एंड हर है शी का. यस, हिज इज यूज्ड फॉर द मैस्कुलिन एंड हर इज यूज्ड फॉर द फेमिनिन, बट नॉट लाइक
ही एंड शी, हिज एंड हर के बाद हम वर्ब नहीं लिखते हैं, हिज एंड हर के बाद हम क्या लिखते हैं इमीडिएटली, हम मेंशन करते हैं नाउन। यस, लुक एट द एग्जांपल, हिज लाइफ, हिज फाइल इज ऑन टेबल। यस, हिज फाइल इज ऑन टेबल, तो हिज के बाद इमीडिएटली क्या आ रहा है, फाइल आ रहा है। फाइल हियर इज अ काइंड ऑफ नाउन, पर्सन, प्लेस और थिंग, जस्ट टेक योर माइंड इन द फ्लैशबैक। सो हिज फाइल इज ऑन टेबल, हिज राइटिंग इज नॉट क्लियर, या फिर हिज राइटिंग वॉज नॉट क्लियर, कोई भी टेंस हो, बट इमीडिएटली हिज के बाद आप नाउन मेंशन करते हो, हिज कार इज न्यू। सेम अप्लाइज विद हर, हर ड्रेस इज नाइस, सो आफ्टर हर व्हाट वी आर राइटिंग, वी आर राइटिंग ड्रेस, ड्रेस इज अ नाउन हियर। हर हाउस इज क्वाइट फार, उसका घर थोड़ा दूर है, सो अगेन हर व्हाट, हाउस। हर हेयर इज सो लॉन्ग, so here also hair is known as a noun and we are putting it immediately after her. So both of the way we have seen, he, his and her are followed by noun, important thing to remember, and he and she are followed by verbs. One important different more, he, she, ye dono hi hamesha subject hote ek sentence mein, किसी भी सेंटेंस में हम देखेंगे तो ये हेड ऑफ द सेंटेंस लिखे जाते हैं, दैट्स व्हाई इनको एज अ सब्जेक्ट आइडेंटिफाई किया जाता है, और यही चीज अप्लाई होती है हिज के साथ। लेकिन हर आपका सेंटेंस में ऑब्जेक्ट भी होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है किसी सेंटेंस में, जो सेंटेंस के लास्ट में आता है, लास्ट वर्ड इन द सेंटेंस इज नोन एज द ऑब्जेक्ट। तो हर यहाँ पर सब्जेक्ट भी है लेकिन ये ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, कैसे हो सकता है, लुक एट एग्जाम्पल, शी इज क्लीनिंग मेस। ऑलराइट, सो यहाँ पर आपने देखा हर सब्जेक्ट था, लेकिन शी इज क्लीनिंग मेस, द मेस इज बीइंग क्लीन बाय हर। यस, जब हम पैसिव कंस्ट्रक्शन करते हैं किसी सेंटेंस का जहां पर आपका सब्जेक्ट शी होता है, वो चाहे किसी भी टेंस में हो, लेकिन उसका ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करते, उसका पैसिव फॉर्म कन्वर्ट करते, शी क्या बन जाता है, हर बन जाता है। So we have seen कि ये तीनों ही सब्जेक्ट रहते हैं, लेकिन हर दोनों ही फॉर्म में आता है एक सेंटेंस में, सब्जेक्ट भी और ऑब्जेक्ट भी। सो इन दिस वे वी हैव फाउंड दीज प्रोनाउंस वेरी इंटरेस्टिंग। आई होप कि नेक्स्ट टाइम व्हेन यू आर यूजिंग इट इन द ग्रामर सेगमेंट, आपके मिस्टेक्स नहीं करोगे, एंड थिंग्स मस्ट बी क्लियर टू यू। दैट्स ऑल फॉर दिस सेशन, बाय।